अगर आपका पंछी पानी में प्रो की तरह डाइव मारता है तो वो शायद कॉर्मोरेंट है। चलो इनकी दुनिया में डाइव मारते हैं, मिलिए कॉर्मोरेंट से। ये स्लीक ब्लैक फेदर्ड बर्ड्स एक्सपर्ट डाइवर्स होते हैं, अक्सर लेक्स और कोस्ट्स के पास मिलते हैं। इनके वेब्ड फीट और शार्प बीक से ये मछली पकड़ते हैं जैसे अंडर वाटर एक्रोबैट्स हों। दूसरे बर्ड्स के अनलाइक कॉर्मोरेंट्स के फेदर्स में कम ऑयल होता है, जिससे ये गहरा डाइव मार पाते हैं। तैरने के बाद आप देखेंगे कि ये अपने विंग्स फैलाकर धूप में ड्राई करते हैं। फैसिनेटिंग, राइट? अगली बार जब आप पानी के पास जाएं तो इन इनक्रेडिबल डाइवर्स पर नजर रखना।